बहुत पुराने वर्षों की बात है। टोनी कीड़ा अंडे बेचकर अपना गुजारा किया करता था। अंडे ले लो, अंडे ले लो, ताज़ा ताज़ा देसी अंडे ले लो, अंडे ले लो, 25 रुपए का एक है, 25 रुपए का एक है, अंडे ले लो। उसी दौरान टोनी चिड़ी और कालू कौवा आ जाते हैं। अरे दोस्त, कितने रुपए का एक अंडा बेच रहे हो? टोनी कीड़ा ने कहा कि मैं 25 रुपए का अंडा बेच रहा हूँ, ताज़ी मुर्गी का अंडा है। कालू कौवा ने टोनी चिड़िया से पूछा कि तुमने अंडे लेने हैं? उसने कहा कि मैंने नहीं लेने, ये बहुत महंगे बेच रहा है। कालू कौवा ने फिर टोनी चिड़िया से कहा कि हमने नहीं लेने अंडे, तुम चले